हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल हाई स्पीड गुरु में। दोस्तों, आरआरबी ने एएलपी टेक्नीशियन का रिजल्ट घोषित कर दिया है। आप लोग आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आपने जिस जोन से फॉर्म अप्लाई किया है उस जोन पर क्लिक करके आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। आइए हम आपको बताएंगे कि कैसे चेक करना है। दोस्तों, ये जो मैंने वेबसाइट ओपन की है ये आरआरबी अहमदाबाद की है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है www.rrbahmedabad.gov.in। देखिए दोस्तों, यहां पर दिया गया है, इसमें देखेंगे हम, आपको जिस जोन से वहां लिंक मिल जाएगा, आप लोग देख लीजिए। यहां पर दिया है आपका परिणाम, यहां देखें, चेक योर रिजल्ट हेयर। दोस्तों, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर हमें कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। यहां लिखा है घोषित परिणाम, नीचे लिखा है परिणाम देखने के लिए नीचे दी गई लिंक पर क्लिक करें। नेक्स्ट, जो रिजल्ट आया है ये रिजल्ट ऑफ फर्स्ट सीबीटी का है, यानी एएलपी का है। जो फर्स्ट एग्जाम हुआ था सीबीटी इसका है। और जो लिस्ट आई है ये सीबीटी 2 वालों के लिए आई है, यानी जो भी फर्स्ट सीबीटी क्वालिफाई करेंगे वो सीबीटी 2 एग्जाम देंगे। देखते हैं, इस लिंक पर अब हम क्लिक करेंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड होगा। डाउनलोड पर क्लिक कर दिया है। अब दोस्तों डाउनलोड हो चुका है। देखिए, इसमें दिखाया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड। देखिए, ये रेलवे की तरफ से है और रेलवे अहमदाबाद। ठीक है दोस्तों, यहां पर दिया गया है, बताया गया है कि ये जो रिजल्ट आउट हुआ है ये लोको पायलट टेक्नीशियन सीबीटी 1 एग्जाम का है। और यहाँ पर जो नीचे रोल नंबर दिए जा रहे हैं ये शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट के हैं जो सीबीटी 2 एग्जाम के लिए बैठेंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर सभी के रोल नंबर दिए गए हैं, आप लोग देख सकते हैं। आपका जो भी रोल नंबर है आप लोग इसमें डाल के सर्च कर सकते हैं ऊपर सर्च बॉक्स में। देखिए दोस्तों, ये अहमदाबाद से कितने कैंडिडेट सिलेक्ट हुए हैं सीबीटी 2 के लिए। टोटल जो है, टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड, जो भी शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट हुए हैं 9412 हैं। ये अहमदाबाद से है। दोस्तों, अगर आप जिस जोन से हैं आप लोग चेक कर सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप लोग वहां से जाकर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक और कमेंट करना ना भूलें।